राम राम भाइयों, स्वागत है आपका आज के एक और नई वीडियो में। भाइयों, ये अपनी एंडेवर है, इसके ऊटर हो गए ख़राब। तो पहले मैं आपको इनकी सुनाता हूँ आवाज़ और फिर अपन देखेंगे इनका रिपेयरिंग का प्रोसेस पूरा दिखाऊंगा आपको। ये इसका ऊटर वाला स्विच है, मैं ऑन करता हूँ। आवाज़ ना के बराबर आ रही है। ये वाला तो कोई रेस्पॉन्स ही नहीं कर रहा है, ये वाला बहुत बहुत कम आवाज़ कर रहा है, वो भी बहुत बेकार आवाज़ कर रहा है। तो अपन इसको करते हैं, पहले मैं इनको खोल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ इनकी रिपेयरिंग कैसे होगी। तो भाइयों, दोनों ऊटर यहाँ से निकाल लिए, ये रख लिए इनको बाहर। ये वाला तो बिल्कुल ही नहीं बज रहा, ये थोड़ा थोड़ा बज रहा है सिर्फ। एक बार आपको डायरेक्ट यहाँ से कनेक्शन करके और दिखा देता हूँ कैसा बजता है, और फिर इनकी करते हैं रिपेयरिंग चालू। ये हट गया यहाँ से, ऐसे दब जाती है आवाज़ बस। एक बार शुरू में तेज़ बजता है, फिर धीरे बजता हो जाता है बिल्कुल। तो भाइयों, इनकी करते हैं रिपेयरिंग शुरू। सबसे पहले ये जो साइड में पेच हैं इनको खोलते हैं। पहले इसको खोलेंगे और फिर साइड में जो पेच हैं इनको खोल के फिर अंदर का सिस्टम आपको इनको दिखाता हूँ। भाइयों, एक चीज़ दिखाऊँ आपको, ये देखो पानी भरा पड़ा है, ये देखो। और इसकी कंडीशन महा घटिया, महा से भी महा घटिया। तो इसको करते हैं साफ़। इसको तो पेट्रोल से धोना पड़ेगा यार, मैग्नेट बहुत बुरी कंडीशन होगी इसकी, और इसको भी सुखाना पड़ेगा, पानी भरा है इसमें। उस वाले की कंडीशन पता ही नहीं है अभी अपने को कैसी होगी। पहले इसको करते हैं फिर उसको करेंगे। तो इसको सुखा के और धूप में रखेंगे, इसको पेट्रोल से धोएंगे, फिर देखते हैं क्या होगा, फिर कनेक्शन करके देखेंगे एक बार। भाइयों, मैंने दूसरा भी खोल लिया, इसकी तो सोल्डरिंग हटी हुई है, ये देखो इसकी सोल्डरिंग हटी हुई है। वैसे बिल्कुल सूखा निकला है, इसमें ये पॉलीथीन लगी हुई थी, और इस वाले की पॉलीथीन, इस पे भी पॉलीथीन थी, आपको दिखाया था। और इसमें वैसे जंग ज़्यादा है, तो इसको बिल्कुल क्लीन करेंगे और मशीन शायद ये ठीक होगी। ये जो सारा है ये पहले इसको करते हैं फिर इसको भी करेंगे, दोनों लगभग साथ साथ ही कर देंगे। तो बने रहिए वीडियो में, आपको दिखाता हूँ इसका पूरा प्रोसेस। भाइयों, सबसे पहले अपन करेंगे इस रेगमार से साफ़ इस मैग्नेट को, इसको भी और इसको भी, और इसको बिल्कुल नया जैसा करेंगे। और उसके बाद अपन आगे का प्रोसेस करेंगे पेट्रोल से वॉशिंग का। तो पहले इसको मैं साफ़ कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ आगे का प्रोसेस। भाइयों, क्लीनिंग हो गई कंप्लीट इसकी, बिल्कुल देखो बिल्कुल साफ़ कर दिया है। और इसका ये कनेक्शन करना है, इसको भी साफ़ कर दिया। इसको थोड़ी देर रखा है धूप में, क्योंकि ये है अभी भी गीला, पानी भरा था ना इसमें, तो ये भी गीला है। इतना अपन इसके कर लेते हैं सोल्डरिंग, और फिर पहले इसको टेस्ट कर लेंगे, इतने फिर उसको कर लेंगे। तो भाइयों, इसकी फ़िटिंग कर दी अपन ने वापस से कंप्लीट, वापस कस दिया इसका। और वो दूसरा वोटर था, उसके तार टूट गए, शोल्डरिंग मशीन मुझे मिल नहीं रही, तो करा के लेके आनी पड़ेगी उसकी शोल्डरिंग। अभी शाम को जाएंगे तब करा के लाएंगे। और इसको एक बार बजा के देखते हैं अपन क्या रहता है रेस्पॉन्स इसके। देखो वूटर में ये वाइट और ये रेड, ये वायर एक साथ रहते हैं, और ये ब्लैक वाला रहता है अर्थ का। तो इसको लगाते हैं अर्थ में, और इसको लगाते हैं यहाँ पे पॉजिटिव पे। तो भाइयों, बजने तो लग गया ये, पर इसकी आवाज़ थोड़ी सी डिफरेंट है अभी। हो सकता है कोई तार वगैरह टच हो रहा हो अंदर वो मैग्नेट के। तो एक बार इसको दोबारा खोल लूँगा मैं, और वापस से सही जहाँ बिल्कुल सही बजेगा वहाँ करूँगा इसका कनेक्शन। और दूसरा जो है उसकी सोल्डरिंग करानी पड़ेगी,
और सोल्डरिंग मशीन मुझे मिल नहीं रही है, बजने लग जाएगा वो भी, उसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी इनकी फ़िटिंग कर दूंगा मैं। जहाँ से खड़ा था, एक तो यहाँ से हटाया था, एक यहाँ से हटाया था, इन दोनों की फ़िटिंग कर दूंगा मैं कंप्लीट। बाकी वो दिखाऊंगा नहीं, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो बस हो गया, ये ऐसे ठीक होता है। तो आप भी अपने घर पे कर सकते हो। बाकी 500-600 रुपये का ये नया भी मिल जाता है। बाकी ठीक हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। 500-600 रुपये फालतू में क्यों ही वेस्ट करने, जब अपने पास है तो।